हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना साइटेक विजन यूट्यूब हिंदी चैनल। मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, हमारी रिक्वायरमेंट रहती है ऐसी कि एक्चुअली हमें सारा दिन जो है कॉल्स पे बात करनी होती है। तो एक्चुअली हमारे पास जो है सैमसंग का J7 फोन है, तो वो बड़ा होने की वजह से सारा दिन जो है उसको कैरी करना, हमेशा पास में रखना, क्योंकि क्लासेस वगैरह भी हमें लेना होता है, सारे काम भी करने होते हैं, इधर उधर जाना आना भी होता है, तो साथ में जो है उसे कैरी करना थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। अगर ऑफिस के अंदर है तो बार बार उसको हाथ में लेना और बार बार उसको लेकर के बात करना थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है। तो हमारी जो है अक्सर रिक्वायरमेंट रही है एक सेकेंडरी फोन की, जो छोटा फोन हो, जिसके माध्यम से मैं कॉल कर सकूं और कोई भी कॉल को रिसीव कर सकूं। तो उसके लिए भी बार बार जो है फोन को हाथ में लेकर के घूमना, फोन को जो है कान में लगा करके सुनना जो है थोड़ी सी और ज्यादा प्रॉब्लम होती थी। उसके लिए हमें एक ब्लूटूथ की भी रिक्वायरमेंट रहती थी। तो इस तरीके से जो हमारी जो जनरल नीड है वो एक ब्लूटूथ की और एक सेकेंडरी फोन की और एक स्मार्टफोन की, तीनों की हमारी नीड परमानेंट जो है बनी रहती थी। तो हमेशा जो है तीन प्रोडक्ट को एक साथ लेकर के रहना और मैनेज करना थोड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो मैं हमेशा जो है ये ढूंढता रहता था कि ऐसा क्या करूं जिससे कि ये कम से कम ये जो तीन प्रोडक्ट है वो एक हो जाए या फिर दो में कन्वर्ट हो जाए। तो ये देखते देखते जो है हमें एक प्रोडक्ट मिला जो कम से कम ब्लूटूथ और सेकेंडरी फोन का जो हमारी नीड थी वो एक ही में कंप्लीट कर दिया। तो उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो चूंकि उसके बारे में आप लोग काफी जानते भी होंगे, आप लोगों ने देखा भी होगा, लेकिन मैं चूंकि इसको मंगाया हूं अमेजोन के माध्यम से, अमेजोन से मंगाया हूं और उसको मैं यूज कर रहा हूं पिछले 15 दिन से। तो मैंने सोचा था कि अगर ये सक्सेस हुआ, हमारी आवश्यकता जो है पूरी हुई, तो मैं इसको आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो इसकी कोई रिव्यू या अनबॉक्सिंग नहीं है, ये सिर्फ रिव्यू और अनबॉक्सिंग इसलिए है कि मैं इसको लिया हूं, यूज कर रहा हूं और मैं इससे जो है 100% सेटिस्फाइड हूं, इसलिए मैं इस वीडियो को आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। तो मेरे हिसाब से, मेरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये बिल्कुल परफेक्ट बैठता है। तो चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले कंप्यूटर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों, बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें ताकि हमारी हर इंफॉर्मेशन, अपलोडिंग इंफॉर्मेशन आपको पता लगती रहे। एक्चुअली हो क्या रहा है कि लोग जो है बेल आइकन को प्रेस करना भूल जा रहे हैं, जिससे हो क्या रहा है कि हमारी अपलोडिंग इंफॉर्मेशन आप तक नहीं पहुंच पा रही है, जिसकी वजह से आप लोग सारी वीडियोस नहीं देख पाते हैं। तो बार बार कमेंट्स आते रहते हैं कि ये वाला प्रॉब्लम्स या फिर इस चीज पर या कोई भी टॉपिक के बारे में आप लोग पूछते हैं जिसके बारे में ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं। तो इसलिए बेल आइकन पे जरूर से जरूर आप क्लिक करें। और अगर आप फेसबुक के माध्यम से वीडियो देख रहे हैं तो आप प्लीज फेसबुक पेज को लाइक करें ताकि हमारी सारी इंफॉर्मेशन आपको परमानेंटली मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने अमेजोन से इसको बाय किया था। तो चूंकि 15 दिन पहले मैंने इसको बाय किया था तो मैं इसको ओपन कर चुका हूं, लेकिन एक बार फिर कंप्लीटली रख करके मैं आप लोगों के सामने इसको दिखा रहा हूं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये है किचौड़ा K10 द किंग ऑफ म्यूजिक, यानी कि ये फोन है और ब्लूटूथ भी है। दोनों का ही एक काम जो है एक ही में कंप्लीट होता है और ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट लगा मुझे, क्योंकि मेरे हिसाब से लगा। सबकी नीड अलग अलग होती है, सबकी रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है, सबकी पसंद अलग अलग होती है। तो फिलहाल मेरे हिसाब से, मेरे रिक्वायरमेंट के हिसाब से काफी बेस्ट लगा, तो इसीलिए मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं। इसके साथ में बिल आई हुई है, मैं आपको दिखा दे रहा हूं कितने का पड़ा है ये। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये हमें फोन जो पड़ा है 940 रुपए का पड़ा है अमेजोन से और 80 रुपए लगते हैं हमारे यहां आने का शिपिंग चार्जेस। तो इस तरीके से ये हमें जो पड़ा टोटल 1020 रुपए का ये पड़ा। तो इस तरीके से हमने मंगाया और इसको यूज किया। चलिए हम इसको अनबॉक्स करते हैं। तो चूंकि सील तो हमने पहले ही खोला हुआ है और इसके अंदर बहुत सारे, आप बैक साइड में देख सकते हैं, इस तरीके का बॉक्स होता है, काफी प्यारा बॉक्स भी इसका मिलता है। और बैक साइड में देख सकते हैं बहुत सारे कलर ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, इतने सारे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। जो कलर आपको पसंद है उसके हिसाब से आप मंगा सकते हैं। तो चूंकि मैंने फर्स्ट क्लिक किया और उसके अंदर जो है रोज गोल्ड दिखा, सो मैंने इसको ऑर्डर कर दिया। कलर का कोई विशेष हमारी कोई रिक्वायरमेंट थी नहीं, तो इस तरीके से रोज गोल्ड आया है मेरे पास में। तो इसके अंदर ये जो है एक बुक मिलती है जिसके अंदर इंडिया के अंदर जितने भी डीलर्स हैं, जहां पर भी इसके C&F वगैरह हैं, जहां से भी ये बिल्कुल होलसेल में मिल सकता है आपको, वो सारे के सारे इस पर एड्रेस आपको मिल जाते हैं। उसके बाद जो है आप यहां पर देख सकते हैं, इसके साथ में आपको मिलता है, सबसे पहले हम ये फोन को देखते हैं। आप ये देख पाएंगे कितना प्यारा सा, कितना छोटा सा फोन है। ये अब तक का मेरे हिसाब से लगता है सबसे छोटा फोन है। और इसको हम निकाल करके देखते हैं, आप ये देख पा रहे हैं कितना छोटा फोन है बिल्कुल भी। अगर इसके साइज के लिए अगर हम बात करें तो अगर आप इसको हथेली पर रखते हैं, उंगलियों पर रखते हैं, तो इस तरीके से आप देख पाएंगे
अगर हमारा हाथ तो काफी छोटा है, तो अगर इसको हम देखें इस तरीके से तो ये उंगली से भी छोटा है, ये आप ये देख पा रहे हैं बिल्कुल भी। और इस तरीके से अगर आप इसको हाथ में रखते हैं तो आप ये देख पा रहे हैं बिल्कुल ये 3 उंगलियों के बीच में आकर के बिल्कुल ऐसे सेट हो जाता है। बहुत ही छोटा फोन है ये। और अगर इसको हम देखें, जो मॉडम होता है या पेन ड्राइव होता है, तो ये उससे भी काफी छोटा, देखिए आप ये देख सकते हैं मॉडम से भी काफी छोटा ये लग रहा है इस तरीके से। तो बहुत ही छोटा फोन है। आप इसको एक अंगूठे से मैच करेंगे तो ये लगभग अंगूठे के बराबर ये फोन आ सकता है। बहुत ही छोटा फोन है। तो हम इसको स्केल पर भी देख लेते हैं कि स्केल में कितना इंच ये आ रहा है लगभग। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं स्केल पर भी अगर हम देखें कि इसका इंच में कितना आ रहा है इस तरीके से, तो एग्जैक्ट जो है ये 2.5 इंच का फोन है। 2.5 इंच के अंदर जो है ये फोन काफी बेहतरीन लुक देता है। और इसके साथ और देख लेते हैं और क्या क्या मिल रहा है। इसके साथ में ये है, अगर ब्लूटूथ की तरह यूज करना चाहते हैं तो ये जो है कान पे लगाने के लिए आपको मिल जाता है इसका पूरा सेटअप, जो इसको सेट करना होता है। और इसके साथ में चार्जर नहीं मिलता है, एक ये यूएसबी केबल मिल जाता है आपको इस तरीके से, जो जनरल केबल मार्केट में भी मिलता है। आप इस तरीके से देख सकते हैं माइक्रो टू यूएसबी। और इस तरीके से एक केबल मिलता है चार्जिंग के लिए। आप किसी भी चार्जर से आप इसको लगा सकते हैं, लैपटॉप वगैरह से आप इसको चार्ज कर सकते हैं। और उसके बाद आप इसको सेट करने के लिए आप इस तरीके से जो है आप इसको इस तरीके से लगाएंगे और लगाने के बाद इसको थोड़ा सा घुमा देंगे और इस पर ये फिक्स हो जाएगा। उसके बाद जो है आप इसको इस तरीके से आप इस पर ये सेट कर देंगे ताकि बिल्कुल भी ये कान में सेट हो जाए बिल्कुल प्रॉपर तरीके से और साउंड बिल्कुल भी ये कान में सुनाई दे। और उसके बाद जो है आप इसको लगाएंगे इस तरीके से बिल्कुल सेट हो जाता है। और ये कंप्लीट जो है आपका जो है ब्लूटूथ एक तरीके से एयरफोन या ब्लूटूथ हेडफोन भी बन गया आपका। बिल्कुल इसके स्पेसिफिकेशन पर अगर हम जाएं तो आप यहां पर देख सकते हैं बिल्कुल एग्जैक्टली इसके अंदर मिल रहा है। जो स्क्रीन साइज है इसका वो 0.66 इंच है और माइक्रो सिम लगेगा इसके अंदर और ब्लूटूथ डायलर भी है इसके अंदर और मिनी ब्लूटूथ हैंडसेट भी है और हाई एनर्जी जो है पॉलीमर बैटरी इसके अंदर लगी हुई है। तो अच्छा खासा बैकअप, चूंकि मैं इसको 15 दिन से यूज कर रहा हूं तो अगर मैं जनरली लगातार बात कर रहा हूं और यूज कर रहा हूं तो 4 से 6 घंटा इसका बैकअप मिल जाता है। तो ये भी एक बेहतर जो है बैकअप भी मिल जा रहा है इसके साइज के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो इसके अंदर जो है आप ये देख सकते हैं ईयरफोन तो नहीं लगा सकते, लेकिन बिल्कुल इसके अंदर इजिली जो है आप इसको कान में सेट हो जाता है बिल्कुल ब्लूटूथ की तरह। और यहां से आप जो है ये लीड लगा करके आप इसको चार्ज कर पाएंगे और बहुत ही फास्ट चार्जिंग है। मुश्किल से 10, 15, 20 मिनट के अंदर ये फुल चार्ज हो जा रहा है। तो ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। और उसके बाद जो है चूंकि मैं इसको लेमिनेशन करा चुका हूं ऊपर से, क्योंकि इसे मुझे यूज करना था। और यहां से जो है ये सिम लगाने के लिए है, ये ओपन करेंगे आप तो यहां से आपका जो है ये माइक्रो सिम लग जाता है। इस तरीके से लगाने के बाद जो है जैसे कि आप आम मोबाइल फोन में चिप जैसे लगाते हैं, प्रेस करने के बाद वो लॉक हो जाती है और दोबारा जब उसको प्रेस करेंगे तो बाहर आ जाती है, उस तरीके से इसका सिम लग जाता है इस तरीके से। और ये कंप्लीट जो है आपका फोन रेडी हो जाता है और बिल्कुल नॉर्मल ये फोन की तरह काम करेगा जब इसके अंदर सिम लगी रहेगी। तो जैसे कि हम इसको ऑन करते हैं, आप ये देख सकते हैं कि चौड़ा का जो है ये पहले ब्रांडिंग आती है इसके स्क्रीन पर और कितनी आप ये साउंड भी सुन सकते हैं, कितना प्यारा साउंड है इसका। और ये बिल्कुल भी कंप्लीटली ऑन हो चुका है, वोडाफोन स्क्रीन पे आ चुका है। और इसके अंदर जो है कुछ खास फीचर्स भी मिल जाते हैं, जैसे अगर इसके मेनू के अंदर आप जाएंगे तो इसके अंदर जैसे कांटेक्ट लिस्ट वगैरह भी आप सेट कर सकते हैं, बिल्कुल भी मैसेजिंग वगैरह भी आप देख सकते हैं, कॉल लॉग्स वगैरह सेट कर सकते हैं। ऑर्गेनाइजर में जाएंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं रिमोट नोटिफिकेशंस वगैरह हैं, ब्लूटूथ है, आपको यहां से ब्लूटूथ को ऑन करना होगा या ऑफ करना होगा। ये सारे जो है बिल्कुल सिंपली यूज है। इसके अंदर मैजिक वॉइस है, मैजिक वॉइस के अंदर अगर आप जाएंगे तो इसके अंदर अभी नन पे है, नीचे जाएंगे अगर तो ये मेंस है, अगर वोमेन्स है यानी कि लड़की अगर जेंट्स की आवाज में बदल करके कॉल करना चाहती है तो भी बिल्कुल इजीली कर सकती है। उसके नीचे वोमेन्स आवाज में है, अगर जेंट्स वोमेन्स आवाज में लेडीज आवाज में कन्वर्ट करके अगर बात करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, वो भी फैसिलिटीज इसके अंदर है। चाइल्ड की आवाज में अगर बात करना चाहते हैं ताकि आप जो है बात करेंगे तो सेकेंडरी जिसको भी आप कॉल किए हैं उसको चाइल्ड की आवाज में सुनाई दे या फिर लेडीज की आवाज में सुनाई दे, तो ये एक स्पेशल फीचर इसके अंदर है। तो ये सारे फीचर से लेस ये बिल्कुल फोन है, काफी बेहतर जो है हमने ये देखा, इसको यूज कर रहे हैं और सारे फीचर काफी बेहतर काम कर रहे हैं। बाकी सेटिंग्स में आ सकते हैं, प्रोफाइल वगैरह सेट कर सकते हैं और इसके अंदर फोन सेटिंग्स में जाएंगे तो टाइम एंड डेट्स, लैंग्वेज वगैरह सब कुछ इसके अंदर मिल जाता है, सिक्योरिटी वगैरह, लॉक वगैरह सब कुछ आप इसके अंदर कर सकते हैं। तो काफी बेहतर लुक के अंदर जो है आपको ये फोन मिल जाता है। और इसके अंदर चलिए हम कॉल करके दिखाते हैं।
इस तरीके से हमने कॉल किया और इस तरीके से आप देख सकते हैं रिंग बज रही। रिंग भी बहुत ही प्यारी है और उसके बाद जो है आप इसका कॉल उठाएंगे तो बिल्कुल इजीली जो है बात हो जाएगी। जैसे कि मैं अभी ये स्पीकर फोन पे कर रहा हूँ, हेलो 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 हेलो, यहाँ कान पे लगा हुआ है, लेकिन आप यहाँ पर देख रहे हैं कितना माइक बेहतर तरीके से पकड़ रहा है। हेलो, इस तरीके से तो ये काफी बेहतरीन तरीके से एक फोन काम कर रहा है। और उसके बाद अगर हम डायल करते हैं, यहाँ से अपने फोन में डायल करते हैं, देखिए लॉक वगैरह सब कुछ ये बिल्कुल नोकिया की तरह काम करता है। इस तरीके से हमने डायल किया, इस तरीके से हमने यहां से डायल किया और ये आप देख पा रहे हैं कॉल आ चुकी है। तो इस तरीके से ये बिल्कुल फोन की तरह काम करता है और जैसे बिल्कुल सिंपली इजीली पेयरिंग टू फोन है। जैसे आप ब्लूटूथ हम ऑन करते हैं, अगर मान लीजिए ये तो हमने कॉलिंग पर रखा हुआ है, यानी कि फोन की तरह हमने इसको यूज किया। अगर ब्लूटूथ में एक बार आप पेयरिंग करा देंगे, उसके बाद जैसे ही ब्लूटूथ आप ऑन करते हैं, सिर्फ एक बार जो है पेयरिंग में थोड़ा सा वक्त लेगा, उसके बाद जैसे आप ब्लूटूथ ऑन करेंगे तो ये बिल्कुल जो है आपका ये फोन जो है कनेक्ट हो जाएगा आपके फोन से। इस तरीके से आप ये देख पा रहे हैं बिल्कुल ये कनेक्ट हो चुका है। यहां से हमने इसको कनेक्टिंग दिखा रहा है, ये भी कनेक्ट हो जाएगा, कनेक्टेड फॉर मीडिया ऑडियो। तो इस तरीके से कनेक्ट हो गया। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके ब्लूटूथ के अंदर आप अपने मोबाइल फोन में अगर सॉन्ग्स वगैरह सुनते हैं तो यानी कि म्यूजिक भी इसके अंदर आपका आएगा, यानी कि कोई भी साउंड है सब कुछ सारा का सारा साउंड इसके अंदर आएगा। कॉलिंग भी कर सकते हैं और म्यूजिक भी सुन सकते हैं और बिल्कुल इजीली जो है ये आपके कान पे सेट हो जाता है, जो कि मैं इस तरीके से कान पे सेट करके आपको दिखा रहा हूं। इस तरीके से बिल्कुल इजीली, बिल्कुल भी हिलेगा नहीं। और इसके बाद जो है आप हेलमेट वगैरह भी लगा सकते हैं, बिल्कुल इजीली आप बात कर सकते हैं और बहुत बेहतर तरीके से काम करता है। यानी कि हमारी जो रिक्वायरमेंट थी एक ब्लूटूथ की और एक सेकेंडरी फोन की, तो एक ही से हमारी दोनों ही रिक्वायरमेंट पूरी हो गई है। तो हम सारे दिन लगा करके इस पर हम सारे दिन बात भी करते रहते हैं अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करके, और अगर कॉल्स करना है तो इसके अंदर से हम जो है फोन कॉल्स भी कर पाते हैं। तो बिल्कुल जो है हमें किसी भी भारी फोन को लेकर के ऑफिस वगैरह में, अगर आपका शॉप वगैरह है तो लेकर के घूमने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल इजीली आप जो है इसको यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये जो है कचौड़ा K10 जो है काफी बेहतरीन फोन मुझे लगा, काफी छोटा लगा, जो कि मैंने इसका साइज भी आपको दिखाया, 2.5 इंच का फोन है और इसको जो है आप बिल्कुल इजीली यूज कर सकते हैं, ईयरफोन की तरह भी यूज कर सकते हैं और बिल्कुल सेकेंडरी फोन की तरह भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये फोन आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, अगर आपको पसंद आता है तो आप ये फोन जो है डायरेक्ट लिंक से जो है बाय कर सकते हैं। और दोस्तों फोन ये कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं, ताकि मैं ऐसा और भी प्रोडक्ट लेकर के आऊं। तो दोस्तों बार बार इस चैनल पर आकर के बार बार वीडियोस को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।